तो दोस्तों ये है अपनी प्रेसीहोल PX 120 मिनाटोर, वन एंड ओनली बुलपअप डिज़ाइन वाली PCP एयर राइफल, वो भी मेड इन इंडिया। दोस्तों ये 177 कैलिबर की एयर राइफल है जिसको इंडिया में रखने के लिए, यूज़ करने के लिए किसी भी टाइप के लाइसेंस की रिक्वायरमेंट नहीं होती। ये देखिए, बाय करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या आप हमारी वेबसाइट पे जा सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया डिलीवरी कर दी जाएगी विद इन 7 डेज एंड कैश ऑन डिलीवरी की फैसिलिटी भी अवेलेबल है। प्लस दिवाली ऑफर पे 5% ऑफ भी मिल जाएगा आपको हर प्रोडक्ट पे। तो अगर प्रेसीहोल की ये गन आप बाय करना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट पे जाइए, हमें व्हाट्सएप कीजिए। ऑल ओवर इंडिया डिलीवरी, 5% ऑफ एंड नो लाइसेंस रिक्वायर्ड। थैंक यू फॉर वॉचिंग।